Good morning and welcome to the 17th Hindustan Times Leadership Summit. This year's theme is Conversations for a Better Tomorrow. It is our pleasure and privilege to have with us the Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi, to open the summit. And I'm grateful to you, sir. Given the theme of the summit, I think it is very apt that the Prime Minister is delivering the inaugural address. Pradhan Mantri Ji, is varsh aapki sarkar satta mein wapis aayi. Ye aashcharya ki baat nahi thi, par 2014 ke mukable aur bhi bhari bahumat se aayi. Ye aapki party, aapki sarkar aur uske kaam aur jaise kai vishleshkon ne kaha hai, aap mein bharose ka prateek tha. इस विजय का कुछ श्रेय सरकार के इस प्रयास को भी जाता है कि उसकी योजनाएं 22 करोड़ लोगों तक पहुंचकर उनके जीवन में बदलाव लाईं। हम आशा करते हैं कि आप हमें बताएंगे कि आपके विचार में इस जीत के कारण क्या हैं। हम आपसे ये भी सुनना चाहेंगे कि सरकार का अगला मुख्य एजेंडा क्या होगा। पिछले 5.5 सालों में हमने सरकार की कई योजनाओं को मिशन और कैंपेन का रूप लेते देखा, स्वच्छ भारत, आयुष्मान भारत और अब सिंगल यूज प्लास्टिक के विरुद्ध जो अभियान शुरू हुआ है। इन अभियानों की सफलता का एक कारण यह भी है कि सरकार के पास भारी जनादेश है, पर एक प्रमुख कारण यह भी है कि प्रधानमंत्री जी ने इन अभियानों के साथ जुड़ के उन्हें नेतृत्व और दिशा दी। हम जानना चाहेंगे कि आपका अगला मिशन क्या है। These missions are focused on transforming India. It is important we change because the world is changing. From business to business models, food to fashion, Hollywood to Bollywood, and health to sports, radical change is sweeping through everything. Over the next 2 days, at the Hindustan Times Leadership Summit, 24 speakers will address some of these changes, the challenges they pose, and how we as individuals, organizations, and even as a country can benefit from them. India has an important role to play in addressing these and other big global issues, such as tackling terror, coping with the climate crisis, and evolving an equitable global trade regime. And it will be interesting to hear the Prime Minister's vision on this. In terms of its relations with other international powers, India is in an interesting place. Our Prime Minister has excellent personal relationships with Chinese President Xi Jinping and US President Donald Trump, although as a country, we have differences on issues such as trade with both countries. These two relationships are among the most important for India, although others are relevant too. For instance, India decided not to be part of the Regional Comprehensive Economic Partnership, but our long-standing partners, ASEAN, are still hoping that we will eventually enter the grouping. We have also built, over the past few years, an excellent relationship with West Asian countries such as Saudi Arabia and the United Arab Emirates. In the region, we have successfully de-hyphenated India from Pakistan. All of this, no doubt, has played a part in India's ability to prevent Pakistan from internationalizing the Kashmir issue. कश्मीर के विषय पर आर्टिकल 370 को रद्द करने के फैसले का बहुतों ने स्वागत किया। हिंदुस्तान टाइम्स ने भी इसका समर्थन किया। हमने कहा कि आर्टिकल 370 एक टेम्पररी आर्टिकल था और सरकार का फैसला आखिरकार जम्मू और कश्मीर को देश से पूरी तरह जोड़कर उसके लोगों को एक नए अवसर दे सकता है। इसके अलावा जिस आतंकवाद और हिंसा ने इस राज्य को उभरने से रोका है उसका अंत कर सकता है। पर अब इन नई यूनियन टेरिटरीज में अगला कदम बेहद महत्वपूर्ण है। वहां पर राजनीतिक प्रक्रिया का दोबारा स्थापित होना जरूरी है। यह भी आवश्यक है कि वहां की जनता देश के साथ पूरी तरह शामिल होने के लाभों को महसूस करें, मुख्य रूप से विकास, शिक्षा और रोजगार। हम आशा करते हैं कि प्रधानमंत्री जी इस पर भी प्रकाश डालेंगे। फाइनली, many of us gathered here would like to hear the Prime Minister speak on his vision for the economy. His government has worked at making it easier to do business. India is now ranked 63rd in the World Bank's Ease of Doing Business Index, up from 142nd in 2014.
It has embarked on crucial second-generation reforms, such as the new labor codes, and it has worked to make Indian industry more competitive. For instance, with the new corporate tax rates, which especially favor new manufacturing units. However, all of this has happened against the backdrop of slowing growth and rising unemployment. Investment and consumption have slowed, and the crisis in the financial sector seems far from over. And both business and consumer sentiments are down. As we march towards becoming a 5 trillion economy, a target the Prime Minister has often spoken about, it is clear we need to do more at the individual level, at the organizational level, and at the level of the government. This is a new India, ek Bharat jo keval aarthik roop se hi nahi, balki vicharon mein bhi dhani hai. Ye ek aatmavishwas se bhara Bharat hai jo vishwa se aankhein mila sakta hai. Ek mahatvakanshi Bharat jahan ki janta, visheshkar yuva janta, bade sapne dekh rahi hai. Kya hum is naye Bharat ke sapno ko saakar kar sakte hain? With these comments, I welcome the Prime Minister to share his vision on how he hopes to fulfill these dreams and aspirations. Pradhan Mantri Ji. Shobhana Bharatiya Ji. हिंदुस्तान टाइम्स परिवार के सभी स्वजन, देश और विदेश से यहाँ उपस्थित देवियाँ और सज्जनों, किसी भी देश को दिशा देने में, किसी समाज या व्यक्ति को नई ऊर्जा के साथ आगे बढ़ने में कन्वर्सेशंस, संवाद का बहुत महत्व होता है. आज के कन्वर्सेशंस की ही बेटर टुमारो की बुनियाद बनाते हैं. आज ही हमारे संविधान निर्माता बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की पुण्यतिथि भी है. मैं उन्हें देशवासियों की तरफ से श्रद्धांजलि देता हूँ, नमन करता हूँ और ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि बाबा साहब ने जिस बेटर टुमारो का सपना देखा था, उसे हमें पूरा करने की शक्ति दे, हमें समर्थ बनाए. साथियों, भविष्य में हम जिस दिशा में जाना चाहते हैं, उसमें सबसे बड़ी भूमिका आज की है, हमारे वर्तमान की है. और अभी शोभना जी ने एक सवाल रखा कि आप सबको बताइए कि आप कैसे चुनाव जीते. देश की जनता ने जीता, इसलिए जीत गए. और देश की जनता ने क्यों जिताया? क्योंकि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, इस मंत्र से काम किया, इसलिए जिताया. और कई लोगों के न चाहते हुए भी हुआ. खैर, बेटर टुमारो के लिए हमारी सरकार वर्तमान की चुनौतियों पर, समस्याओं पर काम कर रही है. और ये चुनौतियां आज पैदा हुई ऐसा नहीं है, ये दशकों से चली आ रही है. साथियों, आर्टिकल 370 को हटाने का फैसला राजनीतिक तौर पर मुश्किल भले लगता हो, लेकिन इसने जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों के विकास की और उनके भीतर एक नई उम्मीद जगाई है. मुस्लिम बहनों को 3 तलाक के दंश से मुक्ति मिलने से देश के लाखों परिवारों को
बेटर फ्यूचर का एहसास मिला है। पड़ोसी देशों से आए सैकड़ों परिवार जिनके साथ उन देशों में अत्याचार हुआ, जिनकी मां भारती में आस्था थी, जब उनकी नागरिकता का रास्ता खुलेगा तो इससे भी उनका बेटर फ्यूचर ही सुनिश्चित होगा। दिल्ली की आधुनिक अनाधिकृत कॉलोनी, इलीगल कॉलोनीज, उन कॉलोनियों को लेकर जो फैसला हुआ है उसने भी यहां के 40 लाख लोगों के बेहतर भविष्य का रास्ता पक्का किया है। ऐसे अनेक फैसले हैं जो पास की लिगेसी है लेकिन न्यू इंडिया के लिए, बेटर टुमारो के लिए उनको टाला नहीं जा सकता है। इसी तरह राम जन्मभूमि विवाद का शांतिपूर्ण समाधान सिर्फ एक विवाद का हल नहीं है बल्कि भारत के बेटर फ्यूचर का एक बड़ा कारक भी है। और साथियों, हमें याद रखना होगा कि राम जन्मभूमि का फैसला आने से पहले न जाने क्या क्या आशंकाएं जताई जा रही थी। सुबह फैसला आया और शाम होते होते देश के लोगों ने सारी आशंकाओं को गलत साबित कर दिया। इसके पीछे का भाव क्या था? बेटर टुमारो। समाज अब बीती बातों की उलझनों में नहीं रहना चाहता, देश भविष्य की ओर देख रहा है। देश के बेहतर भविष्य के लिए जनमन में आए इस बहुत बड़े परिवर्तन को हम कम नहीं आंक सकते। भाई और बहनों, समस्याओं को, चुनौतियों को पालते हुए, पोसते हुए बेटर टुमारो की कल्पना नहीं की जा सकती। और हमारी सरकार के अप्रोच क्या है, अगर मैं सहज भाव से आपको उदाहरण देकर बताना चाहूं, जैसे अगर मैं आप ही को दायरे में बात करूं, यानी सिर्फ हिंदुस्तान टाइम्स को ही पूछ रहा हूं ऐसा नहीं, लेकिन मैं आपकी दुनिया से पूछ रहा हूं, क्या कभी ऐसा होता है क्योंकि एडिटोरियल पेज के लिए कॉलम नहीं आ पाए तो आप लोग कहते हैं कि क्या हुआ, कल तो छपा था तो आज ब्लैंक छोड़ देते हैं? कभी ऐसा हुआ क्या? नहीं हुआ। या कभी ऐसा हुआ हो कि अखबार के आखिरी पेज के लिए कोई खबर ही नहीं बची और उसे ब्लैंक छोड़ दिया गया हो, यह सोच लिया गया हो कि पहले पेज से जब रीडर पढ़ना शुरू करता है तो आखिर पहुंचते पहुंचते थक जाएगा, वो कहां देखने वाला है, छोड़ दो आज लास्ट पेज खाली रखो। मुझे पूरा पता है कि आप लोगों ने हिंदुस्तान टाइम्स के इतिहास में या किसी भी अखबार ने अपने इतिहास में ऐसा कभी नहीं किया होगा। अखबार का हर पेज उत्तम से उत्तम बने इसके लिए आपके रिपोर्टर्स, आपके न्यूज रूम के लोग जान लगा देते हैं। लेकिन साथियों, आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि हमारे यहां तो सरकारों ने देश के एक बहुत बड़े हिस्से को ही ब्लैंक छोड़ दिया था। देश के ये वो जिले थे जो सबसे पिछड़े थे, लगभग हर पैरामीटर पर सबसे पिछड़े। माता मृत्यु दर सबसे ज्यादा कहां? इन्हीं जिलों में। नवजात शिशुओं की सबसे ज्यादा मृत्यु कहां पर? इन्हीं जिलों में। कुपोषण की सबसे ज्यादा समस्या कहां? इन्हीं जिलों में।
टीकाकरण से सबसे ज्यादा छूटे हुए बच्चे कहाँ, इन्हीं जिलों में। पानी का, बिजली का, सड़कों का सबसे ज्यादा संकट कहाँ, इन्हीं जिलों में। अब कॉन्ट्रास्ट देखिए, विरोधाभास देखिए, पहले की सरकारों का सबसे कम जोर किन जिलों में था, इन्हीं जिलों में था। सरकार के मंत्रियों की सबसे कम बैठकें किन जिलों में हुई, इन्हीं जिलों में हुई। सरकार के सबसे कमजोर अफसरों की पोस्टिंग कहाँ हुई, इन्हीं जिलों में हुई। यानी सरकार की मॉनिटरिंग से सबसे दूर कौन रहा, यही जिले रहे। यानी विकास की दौड़ में आखिरी पेज पर रहने वाले इन जिलों को ब्लैंक छोड़ दिया गया था, अपने नसीब पर, अपने हाल पर छोड़ दिया गया था। साथियों, आज जब हम बेटर टुमारो की बात कर रहे हैं, तो मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि इन जिलों में 5-10 लाख नहीं, देश के 15 करोड़ अत्यंत गरीब लोग रहते हैं। ये लोग मुख्यतया आदिवासी हैं, जनजातीय हैं, दलित हैं, पिछड़े हैं। क्या बेटर टुमारो के लिए इनके सपने कोई मायने नहीं रखते थे? क्या इन जिलों के गरीबों को अपने उज्जवल भविष्य का सपना देखने का अधिकार नहीं था? मैं सभागृह में बैठे हुए लोगों से पूछना चाहता हूं, आपने मामित का नाम सुना है क्या? नामसाई का नाम सुना है क्या? किफिरे का नाम सुना है क्या? आप में से किसी ने नहीं सुना होगा, और शायद कभी एकाध बार किसी ने सुन लिया। ये क्या है? ये हमारे देश के जिलों के नाम है। लेकिन कालाहांडी का नाम तो आपको जानते होंगे, गुमला तो आपको पता होगा, बेगूसराय हमारे कान पे पड़ता है, गढ़चिरौली, बस्तर हम सुनते रहते हैं। भाई और बहनों, ऐसे 112 जिलों यानी हिंदुस्तान के करीब 700 जिले देखे, 112 जिलों को अब हमारी सरकार एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट के तहत विकसित कर रही है। डेवलपमेंट के हर पैरामीटर पर, गवर्नेंस के हर पैरामीटर पर अब पूरा फोकस करके हम इन जिलों में काम कर रहे हैं। चाहे वो कुपोषण हो, माता और शिशु मृत्यु दर हो, बैंकिंग सुविधा हो, बीमा सुरक्षा हो, बिजली कनेक्शन हो, शिक्षा व्यवस्था हो, स्वास्थ्य से जुड़ी सुविधाएं हो, हम तमाम पैरामीटर्स पर लगातार रियल टाइम मॉनिटरिंग कर रहे हैं। सैकड़ों अफसरों को विशेष तौर पर इन एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट के विकास के लिए लगाया गया है। आमतौर पर सरकारी मुलाजिमों के प्रति नफरत का भाव, उनके प्रति देखने का एक नेगेटिव टेम्परामेंट एक लंबे काल से बना हुआ है। लेकिन आपको जानकर के खुशी हुई कि दिल्ली में एयर कंडीशन कमरों में बैठने वाले सैकड़ों अफसर इन दिनों लगातार महीने में 2-3 बार उन दूर दराज के डिस्ट्रिक्ट में जाकर के बैठते हैं, 2-3 दिन वहां रहते हैं, उस टीम के साथ बैठ करके रणनीति बना करके इंप्लीमेंट कर करके चीजों को बदलने के लिए खुद कोशिश कर रहे हैं। भारत सरकार के केंद्रीय दफ्तर के सैकड़ों मुलाजिमों का हिंदुस्तान के दूर दराज के इलाकों में 2-2 दिन ट्रैवलिंग करना पड़ता है, जा रहे हैं।
ये बेटर टुमारो की तो गारंटी है। और आज मैं हिंदुस्तान टाइम्स के मंच से कह रहा हूं, भारत के ओवरऑल डेवलपमेंट पैरामीटर्स को सुधारने के लिए सबसे बड़ा पुश इन्हीं 112 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट से मिलने वाला है। जब यहां के लोगों का भविष्य सुधरेगा तो भारत का भविष्य अपनों आप सुधरना शुरू दिखेगा। साथियों, हम पेज छोड़ने वालों में से नहीं, हम नया अध्याय लिखने वालों में से हैं। हम देश के सामर्थ्य, यहां ज्यादा इंग्लिश स्पीकिंग लोग हैं तो थोड़ा इंटरप्रिटेशन में टाइम लगता है। हम देश के सामर्थ्य, देश के संसाधन और देश के सपनों पर भरोसा करने वाले लोग हैं। हम पूरी निष्ठा के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ देशवासियों के बेहतर भविष्य के लिए देश में उपलब्ध हर संसाधन का उपयोग करने का प्रयास कर रहे हैं। हम देश को पॉलिटिक्स ऑफ प्रॉमिसेस के बजाय पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मेंस की तरफ ले जा रहे हैं। चुनाव है तो नई रेल लाइन का ऐलान कर दो, चुनाव है तो नए हाईवे का ऐलान कर दो, चुनाव है तो कर्ज माफी का सपना दिखा दो, चुनाव है तो गरीबी हटाओ का नारा उछाल दो। ये देश बहुत देख चुका है, लंबे अरसे से यही देखता आया है। साथियों, पहले की सरकारों के समय हमारे यहां सैकड़ों ऐसी नई ट्रेनों का ऐलान किया गया और पार्लियामेंट में बोली गई हुई हर बात की एक सेंटिटी होती है। पार्लियामेंट में बोला गया और तालियां, टेबल थपथपाए गए और सब एमपी ने अपने इलाके में जाकर के भी घोषणा कर दी कि हमारे इलाके में ट्रेन आने वाली है। और आप हैरान होंगे, बहुत सारा ऐलान किया गया, बहुत ट्रेनों का ऐलान किया गया, लेकिन एक भी ट्रेन शुरू नहीं हुई। और मैं 30-40 साल का हिसाब दे रहा हूं। मैंने आकर के कुछ तो ऐसे घोषणाएं देखी जो 30-40 साल पहले हुई है, लेकिन कागज पे वो रेल लाइन की पटरी कहां होगी ये कागज पे भी पेंट किया हुआ नहीं है जी। जमीन की बात छोड़ो, आप हैरान हो गए, आज मुझे 30-30, 40-40 साल पुराने लाखों करोड़ के रेलवे और हाईवे के प्रोजेक्ट्स पूरे करने की मशक्कत करनी पड़ रही है। उस समय जो किया गया, क्या वो बेटर टुमारो के बारे में सोचकर किया गया? जी नहीं। कोई सरकार हो, केंद्र की या राज्य की, उस पर यह दबाव होना चाहिए कि उसे परफॉर्म करना ही पड़ेगा। और मैं जानता हूं कि यह दबाव हमने खुद आगे बढ़कर अपने ऊपर लिया है। आप पत्थर पैर पर पड़, ये मैं कर रहा हूं खुद जो करके। आज देखिए, मीडिया में जितने विषयों पर हमारी आलोचना होती है वो सारे विषय हमने सेट किए हुए हैं। हमने कहा है कि हम ये करना चाहते हैं तो कोई हमें पूछेगा, भाई बताओ क्यों नहीं हुआ। और अच्छी बात है, ये दबाव जरूरी है। एक नए कल्चर को हमने प्रमोट किया है, लेकिन इसी ने, और मैं मानता हूं ये रिजल्ट देने का रास्ता यही है, दबाव बढ़ेगा, लोगों की अपेक्षाएं बढ़ेगी और लोगों का बेटर टुमारो सुनिश्चित करने में उनकी भागीदारी भी बढ़ेगी। साथियों, देश के बेटर फ्यूचर की चिंता थी, इसलिए ही हमने देश में स्वच्छ भारत अभियान शुरू किया। और अब उतनी ही शक्ति से हम जल जीवन मिशन की शुरुआत कर रहे हैं।
अभी ऐसी चीजें हैं पिछले 50 साल में नहीं हुआ तो किसी ने पूछा नहीं क्यों नहीं हुआ, लेकिन मैंने कहा है तो मुझे हर दिन पूछा जाएगा कहां तक किया। लेकिन क्या ये करना जरूरी था कि नहीं था? मैं भी टाल सकता था, मैं भी बच के निकल सकता था, वो रास्ता मुझे मंजूर नहीं है। आने वाले वर्षों में करीब करीब 15 करोड़ घरों को पानी की सप्लाई से जोड़ने के लिए हम काम कर रहे हैं। इसी तरह आज भारत पूरे आत्मविश्वास के साथ अपनी अर्थव्यवस्था को $5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने के लिए जुटा हुआ है। ये लक्ष्य अर्थव्यवस्था के साथ साथ 130 करोड़ भारतीयों की औसत आय, उनकी ईज ऑफ लिविंग और उनके बेटर टुमारो से जुड़ा हुआ है। इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हमारी सरकार एनेबलर, फैसिलिटेटर और प्रमोटर की भूमिका पूरी ताकत से निभा रही है, और साथ साथ हम रिफॉर्म एंड परफॉर्म के इरादे के साथ आगे बढ़ रहे हैं। देश के फिजिकल और फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार करने से लेकर ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर इंडियन इंडस्ट्री को बढ़ावा देने तक 1,500 से ज्यादा पुराने कानूनों की समाप्ति से लेकर रूल्स और प्रोसीडर्स में सिंप्लीफिकेशन तक हम हर दिशा में एक साथ काम कर रहे हैं। साथियों, विकास की गति बढ़ाने के लिए आमतौर पर 4 बातों पर ध्यान जाता है, टैक्स रेट में कमी, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में सुधार, लेबर रिफॉर्म्स और डिसइन्वेस्टमेंट। इन सभी पहलुओं पर सरकार ने जो कदम उठाए हैं वो बेहतर भविष्य की उम्मीद जगाने वाले हैं। इसी साल पर्सनल टैक्स को लेकर हमने बड़ा फैसला लिया और 5 लाख रुपए तक की इनकम को टैक्स फ्री कर दिया। इससे हर महीने 40,000 रुपए से अधिक तक की आय वाले एक बहुत बड़े वर्ग को सीधा लाभ हुआ है, जबकि सेविंग्स के लिहाज से 70,000 रुपए तक मंथली इनकम वाले को भी बहुत बड़ी राहत मिली है। यहां से हो रही बचत निश्चित रूप से इन परिवारों के बेटर टुमारो में मदद करने वाली है। इसी तरह कॉरपोरेट टैक्स में की गई ऐतिहासिक कटौती से भारत दुनिया की सबसे कम टैक्स दरों वाली अर्थव्यवस्था तो बनाई है, इन्वेस्टमेंट और मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करने के लिए भी हमारी स्थिति मजबूत हुई है। टैक्स सिस्टम को सुधारने के लिए बिजनेसमैन और सिटीजन्स के साथ हैरेसमेंट की हर संभावना को समाप्त करने के लिए हाल में ई असेसमेंट स्कीम लागू की गई है। अब किस अधिकारी के पास इनकम टैक्स संबंधी आपकी फाइल जाएगी ये न आपको पता होगा और न ही उस अधिकारी को पता होगा कि ये फाइल किसकी है। इतना ही नहीं, क्योंकि अफसर को ये पता ही नहीं होगा कि उसे किसका असेसमेंट करना है, तो आपको ये नहीं कहेगा मेरा पोस्टिंग मुंबई होना चाहिए, मेरा पोस्टिंग चेन्नई, किसी को यानी पोस्टिंग का जो एक प्रकार से व्यापार उद्योग चलता था पोस्टिंग ट्रांसफर का, उसका भागा गुणा भी अब समाप्त हो जाएगा। यानी कुल मिलाकर होने वाला ये है कि टैक्स असेसमेंट के बीच में जो खेल होते थे, इन खेलों के बहाने आम लोगों को जो दिक्कतें आती थी वो अब खत्म हो जाएगी। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में हम इस वर्ष भी
टॉप 10 बेस्ट परफॉर्मेंस के रूप में फिर से एक बार हमने अचीव किया है। बीते 5 वर्षों में हमने 79 रैंक का सुधार किया है और मुझे बराबर याद है कि पिछली बार मुझे जब ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का रैंकिंग आए तो वर्ल्ड बैंक के चेयरमैन ने स्पेशली मुझे फोन किया था, बोले ये रैंकिंग तो आते हैं लेकिन मेरे लिए बोले खुशी की बात है कि इतना बड़ा देश, वो भी डेवलपिंग कंट्री, और वे इतना बड़ा सुधार करे और लगातार करता रहे, ये बोले वर्ल्ड बैंक के पास ऐसी कोई हिस्ट्री अवेलेबल नहीं है जो पहली बार इंडिया ने किया। वो फोन करके बताया। जहां तक लेबर रिफॉर्म की बात है तो दशकों पुराने दर्जनों कानूनों को 4 कानूनों में कोडिफाई किया जा रहा है, दशकों कानूनों को, जिसमें एम्प्लॉई और एम्प्लॉयर दोनों को, दोनों के हितों की पूरी रक्षा होगी, दोनों का लाभ होगा। अगर डिसइन्वेस्टमेंट की बात करूं तो हाल में लिए गए फैसलों से स्पष्ट है कि उस दिशा में भी हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। साथियों, 3-4 दशक पहले जब देश में बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ तो खूब ढोल नगाड़े बजवाए गए थे कि बहुत बड़ा सुधार हुआ है। फिर समय के साथ ये पाया गया कि इतने सारे बैंकों की व्यवस्था की भी अपनी खामियां हैं। आप लोगों के यहां ही एडिटोरियल लिखे जाते थे, इकोनॉमी के जानकार मांग करते थे कि देश में बैंकों की संख्या बढ़ाने के बजाय मजबूत, ताकतवर, अच्छी बैंक होना जरूरी है। संख्या कम हो लेकिन ताकत ज्यादा हो और तब जाकर के ग्लोबली भी हम बैंकिंग सेक्टर में प्रभावित होंगे। आज मुझे खुशी से कहना है कि हमने बैंकों के मर्जर का साहस किया, बैंकों का मर्जर किया। इतना ही नहीं, बैंकों को ताकतवर बनाने के लिए, रिकैपिटलाइजेशन के लिए 2.5 लाख करोड़ रुपए की राशि भी दी है। इंसॉल्वेंसी एंड बैंकरप्सी कोड IBC ने करीब करीब 3 लाख करोड़ रुपए की वापसी सुनिश्चित की है। इसी तरह के बहुत से रिफॉर्म्स के बाद, बहुत से बड़े फैसलों के बाद आज देश का बैंकिंग सेक्टर पहले से काफी मजबूत स्थिति में है। मैं आज फिर आपके माध्यम से देश के प्रत्येक बैंक कर्मचारी को यह भरोसा देना चाहता हूं कि पुरानी स्थितियों से हम बाहर निकल आए हैं। अब आपके जेन्युइन बिजनेस डिसीजन पर सवाल नहीं उठाए जाएंगे। किसी भी तरह की कार्यवाही से पहले किसी सर्विंग फाइनेंस और बैंकिंग एक्सपर्ट से स्क्रूटिनी कराने से जुड़े दिशा निर्देश भी आने वाले बहुत ही कम समय में हम जारी करने वाले हैं। आज जो बैंकिंग सेक्टर पर एक दबाव है, तनाव है, उससे मुक्ति दिलाना ये भी तो सरकार का काम है और हम करेंगे। अगर बैंक में बैठा हुआ व्यक्ति डिसीजन लेने से डरता है, उसको चिंता रहती है, तो निर्णय नहीं कर पाएगा और सरकार उसको असहाय नहीं छोड़ सकती है। उसकी सुरक्षा करने के लिए सरकार पूरी जिम्मेवारी लेती है और तभी तो देश आगे बढ़ता है। और मैं ऐसा हूं, मैं जिम्मेवारियों से भागने वाला इंसान नहीं हूं, मैं जिम्मेवारियां खुद लेता हूं। साथियों, आज यहां इस हॉल में बहुत से लोग हैं जो दिल्ली NCR में रहते हैं। ब्लैक मनी के अंधाधुंध प्रवाह ने रियल एस्टेट सेक्टर की क्या हालत की थी आप सभी को पता है। आज भी सैकड़ों हजारों लोग ऐसे हैं जो बरसों से EMI दे रहे हैं,
किराए के घर में रह रहे हैं और अपने सपने के घर का इंतजार कर रहे हैं। रियल एस्टेट सेक्टर को स्थिति से निकालने के लिए, अधूरे और अटके हुए प्रोजेक्ट्स को पूरा करने के लिए सरकार ने हाल में एक स्पेशल विंडो भी बनाई है। इसके तहत 25,000 करोड़ रुपए जुटाए जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि मध्यम वर्ग के एक बड़े हिस्से का अपने घर का सपना पूरा होगा और जल्द पूरा होगा। इसके अलावा सरकार अपनी योजनाओं के तहत जो 2 करोड़ घर बनवाने जा रही है, जीएसटी में छूट, ब्याज में छूट जैसे फैसलों से भी इस सेक्टर को बहुत मदद मिलती आ रही है। साथियों, बेटर टुमारो का हमारे सपने में एक चीज और बहुत अहम रही है, यह है भारत के वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर। आने वाले कुछ वर्षों में इस सपने को पूरा करने के लिए सरकार 100 लाख करोड़ रुपए की परियोजनाएं शुरू करने जा रही है। इसके साथ ही हमारा प्रयास इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने पर भी उतना ही जोर है। सरकार इस बात पर भी नजर रख रही है कि इंफ्रास्ट्रक्चर और इंडस्ट्री को क्रेडिट फ्लो में किसी तरह की दिक्कत ना आए। साथियों, आज सरकार रेल कनेक्टिविटी पर, रोड कनेक्टिविटी पर, एयर कनेक्टिविटी पर जितना निवेश कर रही है उतना पहले कभी नहीं हुआ। इसके पर्यावरण पर, ईज ऑफ लिविंग पर जो प्रभाव हो रहे उससे हम भलीभांति परिचित है, लेकिन एक और सेक्टर पर कनेक्टिविटी सुधारने का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है और ये सेक्टर है टूरिज्म। मैं उदाहरण के तौर पर ही कुछ चीजें आज बता रहा हूं। साथियों, सरकारें के प्रयासों का ही नतीजा है कि आज भारत वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के ट्रैवल एंड टूरिज्म कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में 34वें स्थान पर है, 34वें स्थान पर है, जबकि साल 2009 से 2013 के बीच, 2009 से 2013 के बीच, उन वर्षों में हमारा नंबर कभी 62 कभी 65 के आसपास रहा करता था। और मैं आपको ये भी याद दिला दूं कि टूरिज्म बढ़ने से सबसे ज्यादा गरीब को फायदा होता है, गरीब से गरीब को रोजगार मिलता है और कम से कम पूंजी निवेश से ज्यादा रोजगार मिलता है। जब टूरिज्म बढ़ता है, विदेशी पर्यटक आते हैं तो अपने साथ विदेशी मुद्रा भी ले आते हैं। 2014 में भारत के लोगों को टूरिज्म सेक्टर से विदेशी मुद्रा में 1,20,000 करोड़ रुपए की कमाई हुई थी। 2014 में 1,20,000 करोड़ रुपए विदेशी टूरिस्टों ने जो खर्चा किया, वहीं पिछले साल ये विदेशी मुद्रा बढ़कर करीब करीब 2,00,000 करोड़ रुपए तक पहुंच गई। आखिर ये कमाई किसकी हुई? भारत की होटल इंडस्ट्री से जुड़े लोगों की, टूरिस्ट गाइड्स की, टैक्सी वालों की, छोटे छोटे ढाबे वालों की, हैंडीक्राफ्ट बेचने वालों की। भाई और बहनों, देश के बेटर फ्यूचर के लिए आज समय की मांग है कि सरकार कोर एरियाज ऑफ गवर्नेंस पर काम करे। लोगों के जीवन में सरकार का दखल जितना कम होगा और सुशासन जितना ज्यादा होगा उतना ही तेजी से देश आगे बढ़ेगा। ये मेरा कन्विक्शन है कि गरीब के लिए सरकार का अभाव नहीं होना चाहिए और नागरिक के जीवन में सरकार का दबाव नहीं होना चाहिए। सरकार जितनी ज्यादा लोगों की जिंदगी से निकल जाए उतना ही अच्छा है जी।
और इसके लिए बहुत आवश्यक है कि सरकार खुद अपने ह्यूमन रिसोर्सेज पर भी ध्यान दे। साथियों, हमने 21वीं सदी में एक ऐसे गवर्नेंस मॉडल के साथ एंट्री ली जो 19वीं और 20वीं सदी की सोच और अप्रोच से चलता था। अब 19th एंड 20th सेंचुरी की नियम कानून सोच 21वीं सदी में हम कहां आगे बढ़ सकते हैं। इस सिस्टम के हम जो हिस्से होते हैं उसमें महत्वपूर्ण एक टूल जो है वो है सरकारी मैकेनिज्म, पूरा ब्यूरोक्रेसी, यानी हमारे अधिकारी, हमारे कर्मचारी, हमारी पुरानी धारणाएं, पुराने तौर तरीके, और जिन चीजों से हम आदि हो चुके थे और जो लीगेसी को लेकर के हम चला करते थे, 19वीं 20वीं सदी की मानसिकता वाले गवर्नेंस मॉडल के साथ 21वीं सदी के एस्पिरेशंस को पूरा करना बहुत मुश्किल होता। इसलिए बीते 5 वर्षों में हमने इस सिस्टम को और सरकार के ह्यूमन रिसोर्स को ट्रांसफॉर्म करने का एक गंभीर प्रयास किया है। वैसे इस विषय पर मुझे कभी सार्वजनिक मंच पर बोलने का अवसर नहीं मिला है, लेकिन कुछ छोटे छोटी बातें आज जरूर बताना चाहूंगा। बेटर टुमारो का एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है और इसलिए आज इस बारे में भी कुछ बातें शेयर करना चाहूंगा। साथियों, हमने सरकार में एम्प्लॉयमेंट के नियम बदले हैं, अपॉइंटमेंट के नियम बदले हैं, बड़े पदों पर नियुक्ति के लिए सिफारिश अब बीते दिनों की बात हो गई है। बैंकों के पारदर्शी नियुक्तियों के लिए हमने बैंकिंग बोर्ड की भी शुरुआत की है। साथियों, देश के जो टॉप डिसीजन मेकर्स हैं, पॉलिसी मेकर्स हैं, उनके साथ गवर्नेंस को लेकर हम लगातार ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन कर रहे हैं और इस व्यवस्था को सिस्टम का हिस्सा बना रहे हैं। मैं खुद अलग अलग सेक्टर्स के ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन में जाता हूं, चाहे वो रेलवे हो, बैंकिंग हो, या फिर नीति आयोग के सारे हमारे पॉलिसी रिलेटेड ग्लोबल वर्ल्ड व्यू बनाने के लिए हम जो एक लेक्चर सीरीज चलाते हैं, मैं खुद जाके बैठता हूं, पूरी टीम बैठती है। हम पुरानी और औपचारिक व्यवस्थाओं को आउटकम बेस्ड बना रहे हैं, जहां जरूरत है वहां विदेशी और इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स को बुलाकर हम ब्यूरोक्रेसी को ट्रेन करवा रहे हैं, उनकी ट्रेनिंग करवा रहे हैं। अब जैसा अभी कल परसों ही मैं पुणे जा रहा हूं, वहां डीजीपी कॉन्फ्रेंस होने वाली है। अभी डीजीपी कॉन्फ्रेंस की परंपरा करीब करीब 120 साल से चलती है, 120 साल से, लेकिन उसमें 115 साल ये मीटिंग दिल्ली में ही हुई है और सुबह शुरू होती थी और लंच के बाद पूरी हो जाती थी। आने करीब 115 साल की लीगेसी, मैंने इसको पूरा बदल दिया है। अब दिल्ली के बाहर करता हूं, 3 दिन सभी पुलिस विभाग के लोग इकट्ठा आते हैं, बारीकी से चर्चा करते हैं, नई नई समस्याएं, नए नए संकटों की चर्चा करते हैं, अपनी बेस्ट प्रैक्टिसेस को शेयर करते हैं, नए इनिशिएटिव्स की चर्चा करते हैं और सब मिलकर के ही एक एजेंडा तय करते हैं कि अब पुलिसिंग में कैसे आगे बढ़ना है। थोपा नहीं जा रहा है, 3 दिन तक लगातार पुणे में बैठ करके काम अभी करेंगे, हर साल किसी न किसी स्थान पर जाकर के साथ रह करके इस काम को करते हैं। यानी रिजल्ट ओरिएंटेड अप्रोच लेकर वे वहां से निकले, टाइम बाउंड काम की जिम्मेवारी लेकर के चले, उस दिशा में काम हो रहा है। और आज ये भी सही है कि लॉ एंड ऑर्डर स्टेट का सब्जेक्ट होने के बाद भी ये सब्जेक्ट बहुत ही इंटरकनेक्टेड है। एक राज्य की इस प्रकार की टोली के विषय में दूसरा राज्य नहीं जानता है तो कभी न कभी संकट आ सकता है। तो इस प्रकार से एक लॉ एंड ऑर्डर स्टेट सब्जेक्ट होने के बाद भी जानकारियों की दृष्टि से, संपर्क की दृष्टि से,
स्टेट्स का इंटरकनेक्टेड व्यवस्थाएं बहुत आवश्यक हो गई है। हम इसमें बदलाव ला रहे हैं। साथ ही एक और पहल हमने की है और वो है सिविल सर्वेंट्स को लेकर। नियुक्ति के शुरुआती दिनों में ही उन्हें इस बात का अनुभव दिया जा रहा है कि पॉलिसी लेवल पर कैसे काम किया जाता है, फ्लैगशिप टीम्स को कैसे फॉलो किया जाता है। पहले उन्हें ऐसा अनुभव नहीं मिलता था। और कई आईपीएस अफसर ऐसे हैं कि उनको जॉब मिलने के बाद अपने स्टेट कैडर में चले गए, उनको कभी दिल्ली आने का सौभाग्य नहीं मिला। इतना बड़ा देश कैसे काम करता, कभी सौभाग्य नहीं मिला, वो रिटायर भी हो गए। हमने अब शुरू के कालखंड में ही मसूरी से निकलते हैं तो 3 महीने भारत सरकार की भिन्न भिन्न व्यवस्थाओं में जोड़ना शुरू किया है, ताकि वो यहाँ एक विजन लेकर के जाए कि भाई हाँ, देश के सामने ये चुनौतियाँ होती हैं तो मैं जहाँ ग्रासरूट लेवल पे काम करूँगा तो भी मैं देश की इन बातों को ध्यान में रख करके निर्णय प्रक्रियाओं को चलाऊँगा, ताकि देश और लोकल की स्थितियों में कॉन्ट्राडिक्शन पैदा ना हो। और उस एक सफल प्रयोग हुआ है। और दूसरा लाभ हुआ है कि यहाँ पर ज़्यादातर वो लोग होते हैं जो रिटायरमेंट की डेट लिख करके बैठे होते हैं, मेन टीम वही होती है, वो सोचते हैं कि अब 11 महीने बाकी रहे, 9 महीने बाकी रहे, 6 महीने बाकी रहे। ऐसे में ये जिसका 35 साल भविष्य बाकी है, ऐसे नए ऊर्जावान नौजवान उनके साथ जुड़ जाते हैं तो ऑटोमेटिक ऊर्जा उनको भी मिलना शुरू हो जाता है, बदलाव शुरू हो जाता है। इतना ही नहीं, इस वर्ष हमने एक और शुरुआत की है। इस बार देश में 20 से ज़्यादा सिविल सेवाओं के ट्रेनिज का साझा फाउंडेशन प्रोग्राम हमने किया। अभी तक बहुत बड़ी शिकायत ये रहती थी, और मैंने एक बार लाल किले पर से नया जब आया तो मैंने पहले ही साइलोस की चर्चा की थी, पहला मेरा जो लाल किले का भाषण था। अब मैं उस बीमारी तो बता दी, लेकिन सॉल्व तो करना पड़ेगा, मुझे ही करना पड़ेगा। और हमने उसी को समस्या का समाधान के लिए जो सर्विसेज आइसोलेशन में काम करती है उसमें बदलाव लाने के लिए एक प्रकार से जॉइंट फाउंडेशन कोर्स की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। अलग अलग सर्विसेज जैसे रेवेन्यू, फॉरेस्ट, रेलवे, अकाउंट एंड ऑडिट, उनके अफसरों को इन दोनों हमने बहुत जिम्मेवारीपूर्ण काम दिए हैं। जॉइंट सेक्रेटरी के पद पर अब सिर्फ आईएएस कैडर नहीं है मेरी सरकार, इन सभी कैडर के कुछ न कुछ लोग हैं, यानी करीब करीब बराबरी का हिस्सा सबको मिल रहा है। तो एक नई सोच, नए विभाग का अनुभव भी सरकारी व्यवस्था में जुड़ रहा है, और इसके कारण एक इंटीग्रेशन की भी संभावना बहुत सरलता से बनी है। और हाँ, इन सबके बीच हमने 220 से अधिक अधिकारियों को ये कह दिया, आपने बहुत देश की सेवा की, अब घर जाइए। कुछ लोग होते हैं जिनको सेवा करने में 60-70 साल 40 साल लगता है, लेकिन कुछ लोग इतने एफिशिएंट होते हैं 20 साल में ही कर देते हैं। तो हमने सोचा आप जाइए। प्रीमैच्योर रिटायरमेंट उनको दे दिया है, वो चले गए हैं। औरों को वो जाने वाले तो गए, लेकिन जो है उनको मैसेज अच्छा चला गया है। सबसे बड़ा काम ये हुआ है। साथियों, प्रिविलेज के बजाय हम प्रोफेशनलिज्म को प्रमोट करने पर बल दे रहे हैं। लेटरल एंट्री, और आप में से बहुत लोग हैं जो इस बात को मानते हैं कि भाई एक आईएएस हो गया तो सारी दुनिया वही जानता है, ये सोच ठीक नहीं है। समाज में बहुत प्रतिभावान लोग होते हैं, इतना बड़ा देश चलाने के लिए वो भी कॉन्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं, उनको अवसर मिलना चाहिए। और उस अवसर देने के लिए हमने एक मैकेनिज्म विशेष डेवलप किया है, ताकि, और वो भी ऑर्गेनाइज वे में, सरकार के बीम पर नहीं, यूपीएससी की प्रोसेस से। और देश से मैंने देखा है 1-1, 2-2 करोड़ के पैकेज से काम करने वाले नौजवान सामान्य तनख्वाह लेकर के 2-3 साल देश को देने के लिए, सरकारी व्यवस्था में आने के लिए तैयार हो रहे। कुछ हमने शुरुआत की है, और उनके पास कॉरपोरेट वर्ल्ड का अनुभव है,
गवर्नेंस और गवर्नमेंट के साथ जुड़ने के कारण वो ज़्यादा वैल्यू एडिशन कर पा रहे हैं। मैं समझता हूँ आने वाले दिनों में एक अधिक अच्छे आउटकम के लिए ये जो हम कोशिश कर रहे हैं वो सुखद परिणाम लाएगी और देश का बेहतरीन टैलेंट जो आज सिविल सेवाओं के तय प्रक्रियाओं का हिस्सा नहीं है वो देश के दूसरे बेस्ट संस्थानों के वैल्यूज को इंट्रोड्यूस कर सके ताकि सरकार में भी वो वैल्यूज आए। कॉरपोरेट कल्चर की कुछ चीजें अच्छी हैं जो सरकार में भी होना चाहिए लेकिन इन्हीं के माध्यम से हम ला पाएंगे। उसी प्रकार से अब डेडलाइन को सरकार में भी सैक्रोसेंक्ट माना जाने लगा। मैं ये नहीं कहता हूं कि पूरे देश में ये व्यवस्था बन चुकी है लेकिन बहुत सारे विभागों में इस बदलाव को आप अनुभव कर सकते हैं। गवर्नेंस के इंफ्रास्ट्रक्चर में किया जा रहा है ये सुधार सिर्फ 5-10 वर्षों के लिए नहीं है, ये सिर्फ हमारी सरकार तक सीमित नहीं है, ये लंबे अरसे तक देश के गवर्नेंस पर प्रभाव पैदा करने वाला है। और इसी सोच इसी अप्रोच के साथ हम बेटर टुमारो के लिए काम कर रहे हैं। हम सिर्फ 5 या 10 वर्षों के कार्यकाल के लिए काम नहीं कर रहे हैं बल्कि बेटर टुमारो के लिए, न्यू इंडिया के लिए परमानेंट और परफॉर्मेंस ओरिएंटेड व्यवस्था बनाने पर हम काम कर रहे हैं। 130 करोड़ भारतीयों के बेटर फ्यूचर के लिए राइट इंटेंशन, बेटर टेक्नोलॉजी और इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन ही हमारा रोड मैप है। मुझे उम्मीद है कि समिट में जो संवाद होगा उसमें भारत के हितों से जुड़ी जितनी बातें सामने आए उभर करके आएगी वो भी बेटर टुमारो की गारंटी लेकर के आएगी। आप सभी को सार्थक चर्चा के लिए मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।